हाय फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू द यूट्यूब एजुकेशन। इसके इस वीडियो में एक और सम है जो सेकंड मेथड है हमारी, इसके अंदर जब कैश और बैंक बैलेंस नहीं दिया होता है वो अभी स्टार्ट करने वाले हैं। तो उसके लिए क्वेश्चन नंबर है हमारा लेटेस्ट का 1 है इन माई बुक, बट जो आपकी बुक में अलग होगा। तो हमको पहले क्वेश्चन का नेम है जय लिमिटेड, वो ढूंढना है। ओके, तो स्टार्ट करते हैं कि पहले बैलेंस शीट में क्या क्या चीज़ दी हुई है। इक्विटी शेयर कैपिटल दी हुई है 2000 इक्विटी शेयर्स, 2 लाख रुपीज़ कैपिटल, 2000 रिडीमेबल प्रेफरेंस शेयर्स, 100 रुपीज़ ईच, 80 पेड अप, इट मीन्स पार्टली पेड अप प्रेफरेंस शेयर्स आर गिवन ईयर आफ्टर एंड कैपिटल रिजर्व, जनरल रिजर्व एंड पेनल अकाउंट इज गिवन हियर, गुडविल इज गिवन, फिक्स असेट्स आर गिवन, इन्वेस्टमेंट करंट असेट्स माइनस करंट लाइबिलिटीज, इट मीन्स नेट करंट असेट्स आर गिवन। नाउ इट वॉज डिसाइडेड टू रिडीम प्रेफरेंस शेयर्स एट 10% प्रीमियम फॉर विच द कंपनी सोल्ड ऑफ द इन्वेस्टमेंट एट रुपीज 1,30,000। इट मीन्स ऑल द इन्वेस्टमेंट्स दैट हैज बीन सोल्ड फॉर 1,32,000 एंड इश्यूड 1,000 इक्विटी शेयर्स प्रेफरेंस 1,008% प्रेफरेंस शेयर्स एट रुपीज 100 ईच एट 10% प्रीमियम which were fully paid up and the company then distributed bonus shares to its equity shareholders in proportion to each to one, it means bonus share ka proportion bhi humko de diya hai, number of preference share kitne issue karne wo bhi de diye hain, but cash aur bank balance yahan nahi diya tha। ye hamari second method hai, jab cash aur bank balance nahi diya hota to humko kis tarah se humko karna hai wo hum yahan seekhenge। to start karte hain hamari entries ka, na entries mein kuch farak nahi, pehle calculation karenge, calculation hamare mein koi farak padega nahi, जिस तरह से हम पहले से करते आए हैं वही हमको स्टार्ट रखना है, लेकिन चेंजेस क्या आएगा वो मैं बताऊंगा। तो फर्स्ट हम स्टेप की बात करते हैं कैलकुलेशन, जय लिमिटेड अवर सम्स नेम इन माय बुक दैट इज लेटेस्ट का 1, बट ध्यान रखना क्वेश्चन नंबर चेंज होगा ही होगा इन योर बुक, यू कैन सी हियर। स्टेप 1, इफ पार्टली पेड अप है तो पहले इनको फुल्ली पेड अप करना पड़ेगा, ये हमारा स्टेप 1 होता है, कंडीशन भी होती है। तो हम लिखेंगे कॉल्स ऑन पार्टली पेड अप शेयर्स, कॉल्स ऑन पार्टली पेड अप शेयर्स, सो हाउ मच इट विल बी देयर, 7% रिडीमेबल प्रेफरेंस शेयर, 2080 paid up, it means 20 unpaid, so 2000 number of shares will be multiplied with unpaid amount, 2000 into 20, how much will get there, 40,000, so 40,000 is done there। now go for the step 2, what does step 2 say, step 2 it means redeemed amount, so redeemed amount all the preference shares that is to be redeemed here, write down 7% redeemer, only one type of preference share are given, so write down them, 7% redeemable preference share, 2000 shares and each 100 rupees, so total will be 2 lakh, and all the preference share has to be redeemed at 10% premium, so write down security premium here, so security premium will be 10%, so 2 lakhs ka 10% hoga hamare paas 20,000, write down total will be 2,20,000, to whom it is paid, to preference shareholders, this amount is to be paid to them। okay, now what, step 3, till now we have done the step 3 as new share issued, okay, so here what will be the third step, new share issued which are given here, number of shares 1000, 8% redeemable preference shares, 8% redeemable preference shares has been issued, 1000 and at 100 rupees 10% premium, the capital is 100, it means 1 lakh, and security premium will be 10%, the return here in the sum 10% premium,
वी विल मेक 10% ऑफ 1 लाख, सो 10,000 टोटल विल बी 1,10,000. नाउ गो फॉर द स्टेप 4. स्टेप 4 मीन्स ट्रांसफर टू CRR. ट्रांसफर टू CRR. Now transfer to CRR, it means what? From general reserve, how much you need here? Total 2 lakhs capital you have to pay. 1 lakh already collected from the new share issued, 1 lakh. So remaining 1 lakhs, so general reserve is 90,000. So take 90,000 from there. Okay, now remaining 10,000, because total 2 lakhs चाहिए, 1 lakh वहाँ होगी, 1 lakh और चाहिए हमको, total कितना चाहिए, overall 1 lakh चाहिए capital यहाँ से, तो 1 lakh कहाँ से लाएंगे हम, दूसरा 10,000 लेकर आएंगे P&L account को, इसकी help करेगा, कौन देगा हमको ये, P&L account will help us with 10,000 rupees. Now step 5 पर हम जाते हैं, step 5 हमारा होता है provision for premium, provision for premium on redemption. ओके प्रीविजन फॉर प्रीमियम ऑन रिडप्शन. अब यहाँ पर क्या होगा, हमको प्रीमियम की रकम कैसे पेमेंट करनी है, देखो 20,000 थी, 10 हो गई, अभी भी हमको 10 बाकी है, तो 10 के लिए पहले प्रीमियम है या नहीं पहले चेक कर लेते हैं. नो प्रीमियम अमाउंट इज गिवन हियर, सो टेक फ्रॉम P&L अकाउंट, P&L अकाउंट विल हेल्प अस हियर फॉर 10,000 रुपीज़. सो 10,000 रुपीज़ वी हैव कलेक्टेड फ्रॉम देयर P&L अकाउंट. ओके सो 10, 10, 20, 2 lakhs, 1, 1, 2 lakhs, इट मीन्स एवरीथिंग इज डन. नाउ Step 6 is for bonus share. Here we have bonus share issue from CRR and ratio is 2:1. Proportion लिखा हुआ हमको 2:1. So 2:1 is there. So 2:1. How much is the capital? 2 lakh. So 2 lakh is 2. But how much? 1 lakh. So we will write down here 1 lakh equity shares we have to, 1 lakh rupees equity shares we have to issue here. Okay, so our calculation is over here. Our calculation is over. Now we have to pass the journal entries. How we can pass journal entries here? So start with the first journal entries in the books of Jai Limited, particulars, LF, debit, credit. Okay, we have already done with this first entry for the collection of amount here, calls on part limit. So bank account will be debited here, bank account debit to what, to 7% redeemable preference share capital account. All calls on partly paid up share you can write if you want to. How much? 40,000 is there, we can see backside in our calculation, 40,000 amount. Now redeemed amount ke liye hoga. Now second entry will be for redeemed amount, it means 7% redeemable preference share capital account debit, security premium account debit to what? To preference shareholder account, because we have to pay this to preference shareholders. How much? 2 lakh rupees capital, 2,200, and 20,000 is premium, and overall we have to pay 2,20,000 to the preference shareholders. Now go for the third. In the third situation, what is there? New share has been issued there. So new share has been issued, so bank account debit. If we will issue the shares, we will get the amount. So bank account debit and what? To 8% preference share redeemable new share has been issued. So the name of the new shares are 8% redeemable preference share capital account and to security premium, because the shares has been issued with the premium, so security premium account is credited. So bank account mein kitna likhna hai, 1 lakh is capital and 10,000, it means 10% of that 1 lakh 10,000 is there,
सो 1,10,000 विल बी अवर प्रीमियम. नाउ गो फॉर द नेक्स्ट फोर्थ. फोर्थ में हमने क्या किया है, ट्रांसफर टू सीआर. तो जनरल रिजर्व एंड पीएनएल अकाउंट डेबिट, जनरल रिजर्व अकाउंट डेबिट, पीएनएल अकाउंट डेबिट टू व्हाट, टू सीआरआर कैपिटल रिडक्शन रिजर्व अकाउंट क्रेडिटेड. हाउ मच, 90,000, 10,000 एंड 1,00,000. नाउ फिफ्थ नंबर इज देयर, फिफ्थ एंट्री फॉर द प्रीमियम, पीएनएल अकाउंट डेबिट. वी हैव टेकन द हेल्प ऑफ प्रीमियम, सो पीएनएल अकाउंट डेबिट टू प्रोविजन फॉर प्रीमियम ऑन रिडक्शन अकाउंट. हाउ मच, 10,000 ओनली वी हैव टेकन फ्रॉम देयर. सिक्स एंट्री फॉर द बोनस शेयर्स, नो फॉर द पेमेंट. फिफ्थ के बाद हमको ब्रेक मारकर रिवर्स जाना है सेकंड पर. सेकंड में प्रेफरेंस शेयर होल्डर्स अकाउंट डेबिट, तो प्रेफरेंस शेयर होल्डर्स अकाउंट डेबिट टू व्हाट, टू बैंक अकाउंट. वी हैव टू पे द अमाउंट, तो टू बैंक अकाउंट दैट इज 2,20,000 हियर. सो राइट डाउन 2,20,000 इन डेबिट एंड क्रेडिट बोथ साइड. नाउ गो फॉर द सेवंथ एंट्री. सेवंथ एंट्री फॉर द बोनस शेयर्स, हाउ मच, 1,00,000 बोनस शेयर्स फ्रॉम सीआरआर. तो सीआरआर अकाउंट डेबिट, कैपिटल रिडक्शन रिजर्व अकाउंट डेबिट टू व्हाट, टू इक्विटी शेयर कैपिटल अकाउंट, क्योंकि बोनस शेयर इज ऑलवेज कॉल्ड इक्विटी शेयर कैपिटल. हाउ मच इज देयर, 1,00,000 इज देयर. ओके सो 1,00,000 इज डन. नाउ वी हैव सोल्ड सम इन्वेस्टमेंट हियर, 1,32,000. ओके द इन्वेस्टमेंट, द कंपनी सोल्ड ऑफ द इन्वेस्टमेंट एट विज 1,32,000 एंड एक्चुअली 1,20,000 थे. अब उनमें से हमने 120 को सोल्ड आउट कर दिया है, तो सोल्ड आउट करने की एंट्री हमको यहाँ लिखनी पड़ेगी. सो बैंक अकाउंट डेबिट, यू हैव रिसीव द मनी, बैंक अकाउंट डेबिट. हाउ मच, 1,32,000. ओके फॉर व्हाट, टू इन्वेस्टमेंट अकाउंट, इन्वेस्टमेंट अकाउंट. ओके तो इन्वेस्टमेंट वॉज फॉर रुपीज 1,20,000 एंड द रेस्ट फॉर 12,000 टू पीएनएल अकाउंट, दैट इज अवर प्रॉफिट. सो पीएनएल अकाउंट विल बी क्रेडिटेड, इफ देयर इज प्रॉफिट देन राइट डाउन क्रेडिट साइड. ओके सो दीज आर अवर एंट्रीज. नाउ वी हैव टू प्रिपेयर बैलेंस शीट हियर. सो बैलेंस शीट विल बी इन द अकॉर्डिंग टू द कंपनीज एक्ट 2013 शेड्यूल 6. बैलेंस शीट ऑफ जय लिमिटेड, जय लिमिटेड आफ्टर रिडक्शन ऑफ प्रेफरेंस शेयर. पार्टिकुलर्स, नोट नंबर एंड द रुपीज. नाउ जस्ट ओपन अवर ओल्ड बैलेंस शीट. फर्स्ट ऑफ ऑल लाइबिलिटी साइड वी हैव टू राइट डाउन हियर. फर्स्ट वन इज इक्विटी एंड लाइबिलिटीज. इन दैट फर्स्ट नंबर इज शेयर होल्डर्स फंड. इन दैट फर्स्ट वन इज शेयर कैपिटल. बोथ टाइप ऑफ शेयर कैपिटल, इक्विटी और प्रेफरेंस विल बी रिटन देयर. आफ्टर देन रिजर्व एंड सरप्लस. सो शेयर कैपिटल फर्स्ट ऑफ ऑल विल राइट डाउन देयर. शेयर कैपिटल ओल्ड इज 2,00,000 विल बी देयर. यस बोनस शेयर इश्यूड 1,00,000 रुपीज. न्यू शेयर इश्यूड 1,00,000 रुपीज. द ओल्ड टाइप ऑफ शेयर कैपिटल विल रिटर्न देयर एंड टोटल विल बी 4,00,000. इन द रिजर्व साइड वी हैव यूज 90,000 रिजर्व, 40,000 कैपिटल रिजर्व इज देयर. यस कैपिटल रिजर्व 40,000. आफ्टर देन व्हाट, पीएनएल अकाउंट हाउ मच इज देयर. 1,00,000 में से हमने यूज कितना किया पहले हम दो चेक कर लेते हैं. पीएनएल अकाउंट को
एक यहाँ यूज़ किया, एक यहाँ यूज़ किया, 10 और 10 20,000 यूज़ कर लिया, कितना बचेगा 1 लाख में से 20,000 यूज़ करने के बाद 80,000 बचेगा, प्लस हमारा प्रॉफिट हुआ 12,000 का इन्वेस्टमेंट सोल्ड किया, वो प्रॉफिट भी ऐड होगा यहाँ पर, तो ये टोटल होगा हमारा कितना 1,32,000। नाउ सेकेंड नंबर हमारा इसका क्या होता है, नॉन करंट लाइबिलिटीज, बट देर आर नो नॉन करंट लाइबिलिटीज हियर बिकॉज नो डिबेंचर्स आर गिवन, नो बॉन्ड्स आर गिवन, दैट इज रिटन हियर। नाउ थर्ड करंट लाइबिलिटीज, करंट लाइबिलिटीज ऑल्सो नॉट गिवन बिकॉज दैट इज गिवन अपोज दिस साइड, सो वी आर नॉट राइटिंग दैम हियर। नाउ मेक टोटल 5,32,000 इज देयर। नाउ असेट साइड, असेट साइड में हम फर्स्ट ऑफ ऑल देखते हैं तो हमारे पास नॉन करंट असेट्स, दो ही टाइप के असेट्स है हमारे पास, एक नॉन करंट असेट्स है और करंट असेट्स है। अब नॉन करंट असेट्स के अंदर कौन कौन सा आता है, उनमें फर्स्ट नंबर हमारा क्या आता है, हमारे पास फर्स्ट नंबर है फिक्स असेट्स। अब फिक्स असेट्स हमको दी हुई है कि नहीं वो देखते हैं, यस दैट इज गिवन 3,40,500। Intangible assets are not written after such type of provisions or the reduction. Second one is no other fixed assets, non-current assets are given here. Investment has been sold already, so that will not be written here. Now go for the current assets. नाउ करंट असेट्स के अंदर हमारे पास में एक ही टाइप की करंट असेट्स दिए, बस करंट असेट्स, तो हम उसके अंदर ही सब कुछ एडजस्टमेंट कर देंगे यहाँ पर। सो लिखें करंट असेट्स, अब 79,500 इज द बैलेंस इज गिवन। नाउ अब कैश हमको जो है वो करंट असेट्स के अंदर आती है, तो कैश के बारे में हमको यहाँ जितना भी हमको मिला है कहीं से भी और कहीं भी पेमेंट किया वो सारा यहाँ लिखना है। तो देखो बैंक अकाउंट डेबिट जहाँ दिख रहा है वहाँ ऐड करना हमको यहाँ पर कैश को 40,000, एंट्री से हमको पता चल सकता है। दूसरा हमने बैंक अकाउंट यस एक ये रहा तो 1,10,000 भी प्लस होगा, कहीं और है बैंक अकाउंट यस एक ये रहा ये, लेकिन क्रेडिट साइड है तो माइनस करना 2,20,000, और हमारे पास है बैंक अकाउंट यस 1,32,000 एक और है हमारे यहाँ पर, तो अब हमको प्लस माइनस करके ओवरऑल जो होता है वो लिखना है यहाँ पर। तो कितना हम चेक कर लेते, 79,500 प्लस 40,000 प्लस 1,10,000 माइनस 2,20,000 प्लस 1,32,000, इट मीन्स हमारे पास आया कितना 1,41,500 आया। अब इन दोनों का टोटल भी कर लेते हैं, प्लस 3,40,500 एंड वी विल गेट हियर 4,82,000। इट मीन्स टेंजिबल असेट्स, इंटेंजिबल असेट्स वी हैव टू राइट डाउन हियर। सो सेकेंड फिक्स असेट्स के अंदर हमको दो भाग पढ़ने होते हैं, उसमें इंटेंजिबल असेट्स भी है वो लिख देते हैं। इंटेंजिबल असेट्स साइड में लिखना हमको गुडविल 50,000 इज देयर, सो राइट डाउन 50,000 एंड आवर टोटल विल बी टोटल असेट्स 5,32,000। सो our sum is over now, we can see here